हेलो गाइस, सारा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और मैं रणधीर सिंह और आपके लिए एक ऐसी आयुर्वेदिक औषधि लेकर आए हैं। कैसी भी खांसी हो तो जड़ से दूर कर देगा ये आयुर्वेदिक औषधि। और खांसी में बहुत लाभदायक ये औषधि है। और अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं खांसी में बेहड़े का प्रयोग करके छिलके को धोकर सुखा लें। इस सूखे छिलके को चूसने से खांसी में आराम मिलेगा और मुंह का बिगड़ा स्वाद भी ठीक होगा। और एक बहुत अच्छी आयुर्वेदिक औषधि है। और मैं इस वीडियो में जो श्वास रोगों में बेहड़े का उपयोग बहुत लाभदायक है। बेहड़े के फल का छिलका और बेहड़े के पेड़ का छिलका दोनों को मिलाकर बराबर मात्रा में लेकर 1/4 काढ़ा बनाएं। इस काढ़े का प्रयोग खांसी के लिए और साथ साथ श्वास रोगों के भी इलाज में किया जाता है। और मैं आपको बता दें, जो बेहड़े का फल है वो मानव शरीर के लिए बहुत लाभकारी है। और इस बेहड़े का काढ़ा जो बनाएंगे, 1/4 जो रह जाए तो सुबह शाम उसका सेवन करें। और आपको जो सांस में दिक्कत होती है, सांस रुक जाती है, उसमें बहुत लाभ मिलेगा। और हमारे चैनल के माध्यम से इस वीडियो को इतना फैलाएं, इतना वायरल करें कि लोग जागरूक हो जाएं और आयुर्वेदिक औषधि का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाएं। और चैनल पे आप नए आए हैं तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं। जय हिंद।